तो कौन सी चीज फ्रीज में रखने से जहर बन जाती है? तो फटाफट से वीडियो देखते हैं। उबले आलू ये कौन रखता है यार फ्रीज के अंदर? मतलब सब्जी बनी हो वो तो रख देते हैं, उसे बंद करना पड़ेगा। कड़े प्याज, भाई कई बार मैंने देखा है कि प्याज रख देती है मासा, बट मैं चेंज करवाऊंगा इसे। पकाए गए अंडे, ये तो नहीं भाई, मैं वेजिटेरियन हूँ, मैं नहीं खाता, इसका मेरे को पता नहीं था। दाल नहीं, दाल तो अभी तक नहीं देखा मैंने कि रखते हैं, बट चीज़ खतरनाक है भाई। ब्रेड नो, अगर आप इनमें से कोई भी चीज़ फ्रीज में रखते हो तो मत रखना, ये जहर बन जाती है।